हेलो एवरीवन, लॉन्ग टाइम नो सी, वी मीट अगेन। एज वी ऑल नो कि पिछली बार जब हम मिले थे, हमने डिस्कस किया था कि कैसे रेगुलेटरी बॉडीज के मार्केट में ये उड़ती हुई खबर आई है कि नाबार्ड के एग्जाम में भी अभी जल्दी आ जाए और उसका नोटिफिकेशन शायद से अप्रैल मंथ के अराउंड आ जाए। एंड एट द सेम टाइम वी ऑल्सो डिस्कस दैट देर इज वेरी हाई प्रोबेबिलिटी दैट देर मे बी टू नोटिफिकेशन दिस ईयर एंड देयर फोर The notification which was going to come in June, July, it may come up much more earlier. So today's analysis is much more important from the angle of total strategy, planning as well as timetable for NABARD 2023. And this strategy and timetable is for 2 to 3 months. Okay, so total timetable, strategy or plan 2 to 3 months ke liye, agar NABARD सही में अप्रैल में नोटिफिकेशन लाता है तो ओके। सो बिफोर स्टार्टिंग दिस वीडियो वी हैव एन इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट कि 25 तारीख को एक बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है ओके। सो ये सरप्राइज वॉट एवर जो है उसके लिए प्लीज बी अवेटिंग, ये सरप्राइज बहुत ही जल्द आने वाला है ओके। सो वी होप टू एक्चुअली गिव यू अ बिग सरप्राइज, तो आप बस उसके लिए वेट करिए ओके। सो विद दैट Let's start our video, that is NABARD timetable 2023 for 2 to 3 months. Okay, 2 to 3 months kyun? As we all know, market mein ye bada bomb phoot chuka hai ki NABARD ke exam kab aane wali hai? April May ke beech mein aa jaane wali hai. Okay, notification aise logon ne thumbnails dal diye ki NABARD notification in April. A big surprise from NABARD. Aise log keh rahe. When we all know that there are such surplus news in the market, we all know that aspirants don't know what to do. They are actually confused that how they will prepare within the short span of time, that is just 2 to 3 months. Now let us realistically consider ki if NABARD exam comes much more earlier, if the notification which was going to come in June, July, if it comes much more earlier, then we have to understand that we are having minimum 60 days to 80 days in our hands. Minimum to 60 days hai hi hamare haath mein, 60 to 80 days hamare haath mein hai. If we are having 60 to 80 days in our hand, तो in 60 to 80 days में हम ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे हमारी exam clear हो जाए? How can we dismantle and destroy other competitors so that we will have our name in the holy PDF and we will walk with pride as a NABARD officer? ये आज हम देखने की कोशिश करते हैं. And today we are not going to discuss any bullshit, but rather come to point. And today's topic is very important, that it's plan. स्ट्रैटेजी और टाइम टेबल 2023 नाबार्ड के लिए बस 2 to 3 months. ओके, अब एवरीथिंग यू नीड टू नो इन दिस 2 to 3 months ऑफ टाइम टेबल हैज बीन गिवन हियर. सो व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस, ब्रॉड टाइम टेबल, डिटेल टाइम टेबल, कंडीशंस टू बी फॉलोड, करंट अफेयर्स को कैसे कवर करना है, मॉक शेड्यूल और मॉक्स को कैसे कवर करना है, हाउ टू राइट मॉक्स एंड वॉट टू डू एंड वॉट नॉट टू डू. क्योंकि ऐसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में हमें यह तो बताया जाता है कि क्या करो, पर क्या ना करो ये आपको कोई नहीं कहता है. ओके, सो विद दैट लेट स्टार्ट आर एनालिसिस विद द ब्रॉड टाइम टेबल एंड डिटेल टाइम टेबल. सो हियर द टाइम टेबल फॉर 60 डेज मिनिमम हैज बीन गिवन. अब 60 डेज ही क्यों, वी ऑल नो कि मार्केट में ऐसा न्यूज है कि नाबार्ड की नोटिफिकेशन जल्द आने वाली है, पर ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि नाबार्ड की नोटिफिकेशन अप्रैल में ही आए. देयर मे बी कि the NABARD's notification may come after April. Okay, so therefore we will consider that we are having minimum 60 days. Okay, after that the notification may come after 80 days. Okay, so maybe you are having 80 days, maybe if you are having 90 days, but minimum you are having 60 days. Usse pehle to notification nahi aayegi, right? April ke pehle to notification aana, it's highly impossible, right? Agar aisi baat hai, so you are having 60 days with you, so let's use them judiciously and let's see how we can strategize and utilize each second, each minute, each hour, so that we can complete our syllabus before the phase 1 exam. Okay, to isi baat se shuru karte hai timetable ke saath. So timetable ke do broad categories hai, ek hai broad timetable aur ek hai detailed timetable. Broad timetable monthly basis pe diya gaya hai, detailed timetable daily and hourly basis pe के ऊपर दिया गया है. सो ब्रॉड टाइम टेबल देखिए, देयर हैव बीन टू थिंग्स विच आई हैव टू टेल यू. फर्स्ट मंथ प्लस सेकेंड मंथ गिव्स अस 60 डेज. फर्स्ट मंथ पर प्लस सेकेंड मंथ गिव्स अस 60 डेज.
और ये 60 डेज का जो स्ट्रेटजी है, प्लानिंग है और टाइम टेबल है, इसका आज हम डिस्कशन कर रहे हैं, राइट। फर्स्ट मंथ और सेकेंड मंथ, फर्स्ट मंथ में आपको क्या करना है, लेट्स टॉक अबाउट द सब्जेक्ट्स ऑफ नाबार्ड। तो पहले क्वालिफाइंग सब्जेक्ट्स QRE, कंप्यूटर अवेयरनेस और डिसीजन मेकिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग, इंग्लिश, कंप्यूटर अवेयरनेस एंड डिसीजन मेकिंग। पर ये क्वालिफाइंग पेपर है, आपको बस मिनिमम मार्क्स लाने हैं इसमें। देन कम्स मेरिट सेक्शन। इफ यू डोंट गेट मार्क्स विच इज द मेरिट, देन यू विल डेफिनेटली नॉट क्लियर द फेज वन। इस मेरिट सेक्शन में कितने सब्जेक्ट्स हैं? 3, जनरल अवेयरनेस, ARD और ESI। ओके, सो इन टोटल यू आर हैविंग 8 सब्जेक्ट्स। नाउ लेट अस डिस्ट्रीब्यूट दिस। सो इन फर्स्ट मंथ व्हाट यू आर गोइंग टू डू, यू आर गोइंग टू डू ESI, ARD प्लस करंट अफेयर्स। ओके, इन सेकेंड मंथ यू आर गोइंग टू डू क्वालिफाइंग सब्जेक्ट्स प्लस करंट अफेयर्स। द स्टडी ऑफ करंट अफेयर्स यू विल फॉलो अपटिल फेज टू एग्जाम। जब तक आपकी फेज टू एग्जाम होती नहीं है तब तक आप करंट अफेयर्स करते जाओगे। ओके, सो फर्स्ट मंथ में देखिए ESI और ARD एंड फेज वन और फेज टू करंट अफेयर्स आप करोगे एक मंथ के लिए। आप ये एक महीने के लिए करोगे और एवरी डे यू विल एलोकेट 6 to 8 hours पर डे, 6 से 8 घंटे पर डे आप दोगे। इन दिस 6 to 8 hours, 2 to 3 hours फॉर ESI एंड ARD एंड 2 to 3 hours फॉर करंट अफेयर्स। ये रहेगा आपका एकदम माइन्यूट सेग्रीगेशन एंड एलोकेशन ऑफ योर आवर्स पर सब्जेक्ट। ओके, दूसरी चीज, आपने पहले मंथ में ASI, ERD और करंट अफेयर्स किया, इसके सोर्सेस क्या रहेंगे? ARD का सोर्स है अरुण कात्यायन पार्ट 1 एंड पार्ट 2, इवन निमराज सुंदा को भी फॉलो कर सकते हो। ESI के लिए श्रीराम आयस के नोट्स फॉलो कर सकते हो, या फिर इंडियन इकोनॉमी बाय रमेश सिंह, इंडियन इकोनॉमी बाय नितिन सिंघानिया, ईदर ऑफ सच बुक्स। करंट अफेयर्स के लिए PIB 247 और गवर्नमेंट स्कीम्स, जो कि सीरीज मनीष सर लेते हैं ऑन आर प्लेटफॉर्म, स्पॉटलाइट मैगजीन विच हैज बीन स्पेशली प्रिपेयर्ड बाय नेहा मैम। ओके, अब डेली यू आर गोइंग टू गिव 2 to 3 hours फॉर ARD एंड ESI एंड 2 to 3 hours फॉर करंट अफेयर्स। ओके, देन दिस इज योर फर्स्ट मंथ। नाउ कम्स सेकेंड मंथ। इन सेकेंड मंथ वॉट यू आर गोइंग टू डू इज दैट यू आर गोइंग टू डू क्वालिफाइंग सब्जेक्ट्स। तो क्वालिफाइंग सब्जेक्ट्स को कैसे करोगे? आप पहले मॉक्स लगाएंगे। ओके, सो यू विल डू मॉक्स एंड इन मॉक्स में आप रिवर्स इंजीनियरिंग का यूज करोगे। तो आप क्या करोगे? आप मॉक्स लगाओगे। फॉर एग्जांपल, मैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के मॉक्स लगा रहा हूं, मुझे ये पता लग रहा है कि परसेंटेज और अप्रोक्सीमेशन तो मैं बहुत अच्छे से सॉल्व कर रहा हूं, लेकिन टाइम एंड स्पीड में मुझे बहुत वक्त लग रहा है एंड एट द सेम टाइम इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू सॉल्व सच क्वेश्चंस। सो आई कैन अंडरस्टैंड फ्रॉम हियर दैट माय वीक सब्जेक्ट इज टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस। सो मुझे टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस को बहुत टाइम और एलोकेट देना चाहिए ड्यूरिंग माय सेकेंड मंथ। ओके, तो इस तरह से रिवर्स इंजीनियरिंग करके आप स्टडी कर सकते हो रिमेनिंग क्वालिफाइंग सेक्शन के QRE। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड को 10 दिन दीजिए, रीजनिंग को दीजिए 10 दिन, इंग्लिश को दीजिए 10 दिन, टोटल 30 डेज हो गए, एंड 7 डेज इन बिटवीन ओनली ड्यूरिंग दिस प्रिपरेशन ऑफ करंट अफेयर्स यू कैन रिप्लेस फॉर कंप्यूटर अवेयरनेस एंड डिसीजन मेकिंग। ओके, तो इस तरह से 7 से 8 दिन में ही आपका कंप्यूटर अवेयरनेस भी हो जाएगा और डिसीजन मेकिंग भी हो जाएगा। तब आप जो करंट अफेयर्स 2 से 3 hours में कर रहे हो वो आप आर्स रिड्यूस कर सकते हो। Then mocks and revision of phase 1 and phase 1 and phase 2 current affairs. मतलब क्या? Second month you will specially keep for mock exams. So phase 1 के mocks लगाओगे आप और उसका revision भी करोगे और साथ ही साथ phase 1, phase 2 का current affairs साथ ही साथ करते जाओगे। दूसरी चीज, second month में आप एक test दोगे per 3 days. मतलब week में आप दोगे 2 tests. और दूसरी चीज, 2 to 3 hours for current affairs per day. Okay? तो ये हो गया आपका total first month और second month का planning. फिर आपकी फेज वन एग्जाम आएगी जो कि प्रोबेबली जून में रहेगी, राइट। आफ्टर फेज वन एग्जाम यू विल गेट अगेन 1 month, जिसके बाद फेज टू एग्जाम होगा। इस फेज वन एग्जाम के बाद इमीडिएटली आप आंसर राइटिंग और आंसर राइटिंग के मॉक्स चालू करोगे। ओके, सो मॉक्स ऑफ फेज टू, अगेन रिविजन ऑफ फेज टू सिलेबस भी आप करोगे, एंड फेज टू करंट अफेयर्स आप कंटिन्यू करोगे जो कि आप पहले से करते आ रहे हो। सिमिलरली मॉक्स भी आप करोगे, ऑब्जेक्टिव भी और आंसर राइटिंग भी। एवरी डे आप इंग्लिश टेस्ट दोगे, आप एक वीक में 3 tests दोगे, आप एक वीक में
तीन टेस्ट दोगे, मतलब अल्टरनेट डेली बेसिस पे आप टेस्ट दोगे। सो 30 डेज आपके टोटल चले जाएंगे मॉक टेस्ट, आंसर राइटिंग और ऑब्जेक्टिव के लिए, विच इज टोटली फॉर फेज टू। ओके, सो दिस इज योर होल टाइम टेबल विच इज बेस्ड ऑन 2 to 3 months फॉर 2 months फॉर फेज वन एंड द थर्ड मंथ फॉर फेज टू। ओके, अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं बताऊंगा। एक इंपॉर्टेंट चीज ये है दैट इफ द नोटिफिकेशन डजंट कम्स, इफ द नोटिफिकेशन डजंट कम्स आफ्टर 2 months, व्हाट यू कैन डू इज दैट यू कैन कंटिन्यू वॉट एवर यू आर डूइंग। सो फॉर एग्जाम्पल, इफ यूर प्लान फॉर फर्स्ट मंथ इज गोइंग ऑन वेर यू आर कवरिंग ESI ARD प्लस करंट अफेयर्स एंड इफ द नोटिफिकेशन डजंट कम्स अप, देन यू कैन कंटिन्यू अगेन दिस फॉर मंथ वन ऑल्सो एंड मंथ टू ऑल्सो। ओके, देन इन थर्ड मंथ यू कैन स्टार्ट द क्वालिफाइंग सब्जेक्ट्स, दैट इज क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग, ओके, एज वेल एज इंग्लिश। अपार्ट फ्रॉम दैट यू कैन ऑल्सो एलोकेट द टाइम हियर बिकॉज नाउ यू आर हैविंग थर्ड मंथ ऑल्सो एंड फोर्थ मंथ ऑल्सो, बिकॉज अगर जो हम कह रहे कि नोटिफिकेशन बहुत पहले आने वाला है अप्रैल के आसपास, अगर वो नहीं आया तो डेफिनेटली नोटिफिकेशन हर बार की तरह जून जुलाई में आएगा, मतलब आपके पास 4 महीने रहेंगे। सो थर्ड फोर्थ महीने में आप बहुत बढ़िया टाइमिंग दे, ड्यूरेशन दे सकते हो, टाइम एलोकेशन दे सकते हो ऑल द क्वालिफाइंग सब्जेक्ट्स को, 5 qualifying subjects QRE कंप्यूटर अवेयरनेस एंड डिसीजन मेकिंग के लिए। ऑल्सो वेन 2 months are in your hand, you can allocate only 1 hour per chapter. But if the notification doesn't comes up, then definitely you can continue this timetable for more next month. So you will, where you were having 2 months in hand, now you are having 4 months in hand. So आप 1 घंटे जहां पर जिस सब्जेक्ट को दे रहे थे, जिस चैप्टर को दे रहे थे, आप वहां पर उसका ट्वाइस टाइम दीजिए, मतलब 2 घंटे दीजिए, 3 घंटे दीजिए, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उनको ज्यादा टाइम दीजिए। ओके, सो विद दैट आई थिंक वी आर मोर देन क्लियर हियर कि ब्रॉड टाइम टेबल क्या है। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दैट व्हाट आर द कंडीशंस। सो कंडीशंस आर सिंपल, देयर आर 4 conditions व्हिच आर गिवन टू फॉलो द डिटेल टाइम टेबल। तो डिटेल टाइम टेबल किसके लिए है? 4 लोगों के लिए। पहला है बैंकिंग एस्पिरेंट। बैंकिंग एस्पिरेंट इज दैट पर्सन हु इज प्रिपेयरिंग रिगरसली फॉर वेरियस बैंकिंग एग्जाम। He is good in quantitative reasoning and aptitude as well as he has completed its syllabus. तो इसका तो आराम से 2 month में preparation हो जाएगा। So ऐसा candidate definitely clear कर सकता है, definitely clear कर सकता है ये exam. Next, bankers. अगर आप banker हो तो आपने definitely कोई भी banking exam clear किया है, और अगर आपने banking exam clear किया तो आप QRE में भी आपका अपर एज है एंड एट द सेम टाइम आपका सिलेबस भी कंप्लीट होगा, या फिर यू वुड बी एक्चुअली लाइक इंट्रोड्यूस्ड और मे बी यू जस्ट नीड रिवीजन। आपने वो सिलेबस कभी ना कभी अपनी लाइफ में कवर किया ही होगा। अगर आप ऑलरेडी बैंक में काम कर रहे हो, इसका मतलब आपने एक एग्जाम क्लियर किया है, तो आपने वो सिलेबस कभी ना कभी कंप्लीट किया ही होगा, राइट? सो अगेन, बैंकिंग एस्पिरेंट्स के लिए एडवांटेज है, बैंकर के लिए एडवांटेज है, यूपीएससी एस्पिरेंट के लिए भी एडवांटेज है। क्या ESI और ARD, these both subjects UPSC aspirants are very good at. Not only that, they are also good at answer writing and also solving the objective questions. तो ये भी 2 month में ऐसे candidates, UPSC aspirants, they can clear the NABARD within 2 months only. What about the fresher candidates? Now we all know, fresher candidates have 0 knowledge of syllabus. They shouldn't have any expectation, and hence, rather than haphazardly studying for two, three months and getting materials from anywhere, they should have a realistic plan of 12 months. And if the notification comes in April, they shouldn't be feeling it. ये ऑनेस्टली कोई नहीं बताएगा आपको। सब लोग आपको ये बोलेंगे कि 2 notification आ ले, NABARD का notification जल्दी आ रहा है, fill कर दो। पर अगर आप एक fresher candidate हो तो डू अ रियलिस्टिक प्रिपेरेशन ऑफ 12 months एंड डोंट डू अ बोगस प्रिपेरेशन ऑफ 2 to 3 months. ओके, इफ यू आर हैविंग एक्सपीरियंस, इफ यूर सिलेबस इज मोर देन 60% कंप्लीटेड, देन ओनली यू कैन प्रिपेयर नाउ विद इन दिस 2 to 3 months. ओके, तो ये आपको कोई नहीं बताएगा। नाउ व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस पॉइंटर्स? ट्राई टू अंडरस्टैंड विच टाइप ऑफ एस्पिरेंट यू आर एंड विच एवर एस्पिरेंट यू आर, इफ यू आर बैंकर देन प्ले ऑन यूर स्ट्रेंथ्स, if you are UPSC aspirant then play on your strengths. Okay, so with that I think we are more than clear here. Now comes detailed timetable. ab yahan par total chapters diye hai ARD ke,
ओके सो यू कुड सी इंट्रोडक्शन टू एग्रीकल्चर एग्रोनॉमी क्लासिफिकेशन ऑफ फील्ड क्रॉप एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स ड्राईलैंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनिक फार्मिंग इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लाइक एनिमल हस्बेंड्री फिशरीज सॉइल साइंस कंजर्वेशन हॉर्टिकल्चर प्लांटेशन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को दो दो तीन तीन दिन दिए गए हैं एंड रेस्ट ऑफ द सिंपल चैप्टर्स विच आर देयर एक एक दिन दिया गया है तो आप देख सकते हो 22 डेज में एआरडी कंप्लीट हो रहा है जो कि हमने फर्स्ट मंथ में एलोकेट किया था. नेक्स्ट कम्स इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज. तो इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज में अगेन आप देख सकते हो नेशनल इनकम अकाउंटिंग ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ह्यूमन डेवलपमेंट सस्टेनेबल डेवलपमेंट एंड देन कम्स प्री 1991 एंड पोस्ट 1991 का मैक्रो इकोनॉमिक एंड माइक्रो इकोनॉमिक डेवलपमेंट. अब ये जब आप देखते हो इसको दीज आर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स सो 3 to 4 डेज हैव बीन एलोकेटेड हियर. तो ये जो फाइल है दैट विल डेफिनेटली आई विल गिव इन द डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन सेक्शन बिलो. ओके आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो और वैसे ही आप इसको प्रिपरेशन आपकी स्टार्ट कर सकते हो फ्रॉम द डी डे टूडे ओनली इटसेल्फ. ओके तो यहां पर आपको सारे टॉपिक्स चैप्टर वाइज एंड दीज चैप्टर्स आर अकॉर्डिंग टू सिलेबस. ओके तो देन कम्स तो फिर ये हो गया. नेक्स्ट कम्स ESI में पब्लिक डेप्ट फिस्कल पॉलिसी फेडरल फाइनेंस पॉवर्टी अनएम्प्लॉयमेंट पॉपुलेशन डेमोग्राफी हेल्थ एजुकेशन जेंडर पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन अदर सोशल इश्यूज इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन. ये सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जिनको भी एक एक दिन दिया गया है एंड 13 डेज में ESI कंप्लीट हो रहा है. सो आपका ARD कितने दिनों में कंप्लीट हो रहा था 22. आपका ESI कितने दिनों में कंप्लीट हो रहा है 13. सो इन टोटल अगर आप काउंट करो तो 30 to 35 डेज में आपका ESI और ARD कंप्लीट हो रहा है. आपके पास टोटल डेज कितने हैं 60 दिन है. 30 to 35 डेज में आपका ESI ARD कंप्लीट हो रहा है तो आपको मिलते हैं 30 डेज टू कंप्लीट योर क्वालिफाइंग सेक्शन दैट इज क्वांटिटेटिव रीजनिंग क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड रीजनिंग इंग्लिश कंप्यूटर अवेयरनेस एंड डिसीजन मेकिंग. आप क्या कर सकते हो नेक्स्ट 30 डेज में 10 डेज आप दे सकते हो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए 10 डेज आप दे सकते हो रीजनिंग के लिए 10 डेज आप दे सकते हो रीजनिंग के लिए. ये 30 दिन में आपके तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स खत्म हो गए एंड जो करंट अफेयर्स आप 2 to 3 आवर्स पर डेली बेसिस पे कंटिन्यू कर रहे हो वो आप 1 आवर पे रिड्यूस करके सेकेंड मंथ में आप वो 1 घंटा कंप्यूटर अवेयरनेस को दे सकते हो और डिसीजन मेकिंग को दे सकते हो. सो दिस इज हाउ द स्ट्रेटेजी वर्क्स. ओके सो ESI ARD हो गया. नाउ अ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हाउ टू कवर करंट अफेयर्स. सो करंट अफेयर्स डेली टाइम टेबल क्या है मार्च अप्रैल में इन तीन मंथ का करंट अफेयर्स आप तीन मंथ में आपको टोटल 6 to 8 मंथ करंट अफेयर्स कवर करना होगा. सो पर वीक में 7 दिन होते हैं 3 डेज यू आर गोइंग टू एलोकेट फॉर PIB 247 एंड टॉपिक बेस्ड करंट अफेयर्स 4 डेज यू आर गोइंग टू एलोकेट फॉर स्कीम्स एंड स्पॉटलाइट. ओके 4 डेज यू आर गोइंग टू एलोकेट फॉर स्कीम्स एंड स्पॉटलाइट. तो ये है टोटल 7 दिन 3 दिन PIB 247 एंड टॉपिक बेस्ड करंट अफेयर्स एंड 4 दिन फॉर स्कीम्स एंड स्पॉटलाइट. नेक्स्ट PIB करंट कवर ही कैसे करें. सो हाउ टू डू द रीडिंग ऑफ करंट अफेयर्स बिकॉज करंट अफेयर्स इज सो मच वास्ट. ओके तो करंट अफेयर्स अगर वास्ट है तो इसको कवर कैसे करें. सिंपल आप कैसे कवर करोगे PIB जो करंट है वो आप 6 to 8 मंथ कवर करोगे. ओके और स्पॉटलाइट मैगजीन जो है आप 3 to 6 मंथ कवर करोगे. गवर्नमेंट स्कीम्स भी आप कवर करोगे 6 to 8 मंथ के सारे गवर्नमेंट स्कीम्स. तो ये टोटल मिलाकर आपका करंट अफेयर्स होता है PIB गवर्नमेंट स्कीम्स टॉपिक बेस्ड करंट अफेयर्स एंड स्पॉटलाइट. ओके स्पॉटलाइट से आपका GA कवर होता है और PIB करंट और गवर्नमेंट स्कीम्स एंड टॉपिक बेस्ड करंट अफेयर्स से आपका क्या कवर होता है ESI करंट. ओके जिससे मैक्सिमम क्वेश्चन फेज 1 और फेज 2 में आते हैं. ओके अब अगर इमेजिन कीजिए आप 5th अप्रैल पे हो तो कंप्लीट यूर 5th अप्रैल करंट अफेयर्स एंड रिवाइज यूर प्रीवियस डे करंट अफेयर्स दैट इज 4th अप्रैल. अगर आप 6th अप्रैल में हो तो 6th अप्रैल का कवर कीजिए करंट अफेयर्स रीडिंग एंड 3rd अप्रैल 4th अप्रैल का रिवीजन कीजिए. सिमिलरली 7th अप्रैल को हो तो 7th अप्रैल का करंट अफेयर्स करो और 3rd 4th 2nd 1st ऐसे पिछले दिनों का रिवीजन करो. दिस मेथड ऑफ लर्निंग इज कॉल्ड एज एक्टिव लर्निंग प्लस एक्टिव रिवीजन. मतलब क्या आपने पढ़ा और जो आपने कल पढ़ा था उसका आपने रिवीजन किया. सो एक्टिव लर्निंग इज पेयर्ड बाय रिवीजन. सो इन दिस वे करंट अफेयर्स कुड बी रिमेंबर्ड एंड रिटेन्ड फॉर लॉन्गर ड्यूरेशन. ओके अब ये आपका करंट अफेयर्स हो गया. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड. देन कम्स इन करंट अफेयर्स हाउ टू कवर टॉपिक बेस्ड करंट अफेयर्स एंड मंथली मैगजीन सच एज सर्वेज रिपोर्ट्स इंडाइसेस. ओके इनको कवर कैसे करें. सो यू आर हैविंग 60 डेज विथ यू. इन दिस 60 डेज यू कैन एलोकेट हाफ आवर बेसिस और मे बी 1 आवर
फॉर ईच सर्वे एंड ईच रिपोर्ट। तो आप लेफ्ट साइड में देख सकते हो यहां पर सारी ईएसआई के रिपोर्ट्स है, इकोनॉमिक सर्वे, बजट, नेशनल न्यू एजुकेशन पॉलिसी, सेंसस, स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट, एसर रिपोर्ट, गवर्नमेंट स्कीम्स, पीआईबी, फिर 15 फाइनेंस कमीशन, एसर रिपोर्ट। अगर आप राइट साइड में देखते हो तो आप देख सकते हो कि एआरडी के रिपोर्ट्स है, माइक्रो फाइनेंस रिपोर्ट, नाबार्ड एनुअल रिपोर्ट, 20th लाइफ स्टॉक सेंसस, नाफिस सर्वे, एग्री सेंसस, टर्म्स ऑफ ट्रेड इन एग्रीकल्चर। इन टॉपिक्स को डेली आप कवर करने की कोशिश करो, इन टॉपिक्स को आप डेली कवर करने की कोशिश करो। सो नाउ दिस टॉपिक्स वॉट एवर विच हैव बीन गिवन, दीज आर नथिंग बट एनुअल सर्वेस, इंडाइसेस एंड रिपोर्ट्स। अब एनुअल सर्वे, इंडाइसेस और रिपोर्ट्स आप कैसे करोगे, एक एक रिपोर्ट को, एक एक इंडाइस और एक एक सर्वे को आप एक एक दिन में कवर करोगे। ओके, सो दैट्स इट। इससे आपका टोटल टॉपिक बेस्ड और मंथली मैगजीन जो है वो आपके कवर हो जाएंगे। सो आपका करंट अफेयर्स कैसे कवर हुआ, पीआईबी तो कवर हो ही गया आपका, आपका स्पॉटलाइट भी कवर हो गया, आपका गवर्नमेंट स्कीम्स भी कवर हो गया, और आपके सारे रिपोर्ट्स और सर्वे भी डे टू डे बेसिस पे। अगर दिन में आप एक सर्वे एक घंटे में या फिर आधे घंटे में कवर करते हो तो 30 दिनों में आपके ये ऑलमोस्ट 20 टू 30 रिपोर्ट्स कवर हो जाएंगे। ओके, सो 60 डेज में दिस इज पॉसिबल। एंड वी ऑल नो कि मेजर क्वेश्चंस कम्स फ्रॉम दिस इंपॉर्टेंट सर्वेस। मैं यहां पर आपको नाम लेके भी बता सकता हूं, 20th लाइफ स्टॉक सेंसस हो गया, एग्री सेंसस हो गया, माइक्रो फाइनेंस रिपोर्ट हो गया, फिर हो गया नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हो गया, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे हो गया, स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट हो गया, नीति आयोग एमपीआई इंडेक्स हो गया, न्यू एजुकेशन पॉलिसी हो गया, इकोनॉमिक सर्वे से हर हमेशा एक क्वेश्चन होता है। तो ऐसे इंपॉर्टेंट सर्वेस को एग्जाम से पहले जरूर कवर कीजिए। सो दिस इज अगेन अ टाइम टेबल, डेली बेसिस पे आपको ये कवर करना है। नाउ एज आई टोल्ड यू दैट इन सेकेंड मंथ, फर्स्ट मंथ वी आर कवरिंग ईएसआई, एआरडी एंड अलॉन्ग विद दैट वी आर डूइंग करंट अफेयर्स डेली 6 to 8 hours, 2 to 3 hours फॉर करंट अफेयर्स एंड रिमेनिंग 2 to 3 hours फॉर ईएसआई एंड एआरडी। सेकेंड मंथ में हमने क्या चूज किया है, वी आर गोइंग टू कवर क्वालिफाइंग सब्जेक्ट। तो क्वालिफाइंग सब्जेक्ट जो रिमेनिंग 30 डेज में 10 डेज क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, 10 डेज रीजनिंग एंड 10 डेज इंग्लिश। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में देखो क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इनइक्वालिटी, प्रॉफिट लॉस, डिस्काउंट परसेंटेज, एवरेज मिक्सचर, ये सारे टॉपिक्स दिए गए। ट्राई टू फाइंड आउट विच आर योर वीकर टॉपिक्स एंड एलोकेट देम मोर नंबर ऑफ आवर। ओके, तो ये टॉपिक्स दिए गए। नेक्स्ट कम्स रीजनिंग टॉपिक्स, अगेन हियर ऑल्सो सेम वे, ट्राई टू फाइंड आउट विच आर योर वीकर स्कोरिंग टॉपिक्स and give there more time to be allocated so that you will practice more. Then comes English, sentence correction, combining sentences, fill in the blanks, phrase replacement. Isse mock test solve kijiye taki you will try to practice more and more English questions. Okay? Then comes decision making and computer awareness. Ab total topics dekhiye decision making mein, 8 topics are there and here computer awareness 7 topics are there. Even per topic if you allocate 1 hour, देन 1 hour पर डे, तो 8 दिन में आपका डिसीजन मेकिंग कंप्लीट हो जाएगा और 7 दिन में आपका कंप्यूटर अवेयरनेस कंप्लीट हो जाएगा। ऑन द टॉप ऑफ दैट इफ यू आर एन आरबीआई एस्पिरेंट देन यू डोंट नीड टू टेक टेंशन ऑफ डिसीजन मेकिंग बिकॉज मैनेजमेंट डिसीजन मेकिंग इफ मैनेजमेंट यू आर कवरिंग देन वॉट एवर डिसीजन मेकिंग यू आर कवरिंग इन मैनेजमेंट ऑफ आरबीआई दैट इज मोर देन सफिशियंट फॉर नाबार्ड। ओके, सो ये दोनों टॉपिक्स कवर कर लिए। नाउ कम्स अ इंपॉर्टेंट थिंग कि सिलेबस तो कवर कर लिया, वॉट अबाउट मॉक्स। तो मॉक्स हाउ यू कैन गिव इन मार्च एंड अप्रैल, इफ यू सी इन मार्च एंड अप्रैल यू कैन गिव फेज 1 टेस्ट, एवरी वीक 1 टेस्ट यू कैन गिव। इन मार्च एंड अप्रैल यू हैव टू कॉन्सेंट्रेट मोर ऑन लर्निंग रादर देन गिविंग मॉक्स, लर्निंग एंड कंप्लीटिंग द सिलेबस। ओके, मे में आपको आपके नंबर ऑफ मॉक्स इंक्रीज करने हैं, यू हैव टू गिव 3 टेस्ट पर वीक, मतलब अल्टरनेट बेसिस पे आपको टेस्ट देने हैं। ओके, नाउ आंसर राइटिंग अगर आप देखते हो तो जून फेज 2 टेस्ट के लिए 1 टेस्ट एवरी अल्टरनेट डे, मतलब क्या, अगेन 3 टेस्ट पर वीक देना होगा आपको आंसर राइटिंग के लिए। दिस इज आफ्टर जून, दैट इज आफ्टर फेज 1 एग्जाम। एंड इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव, अगेन 1 टेस्ट इन 3 डेज, मतलब क्या, 2 टेस्ट पर वीक इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव के, 2 टेस्ट पर वीक। और सब्जेक्टिव आंसर राइटिंग के, मतलब ईएसआई और ईआरडी का आंसर राइटिंग, 3 टेस्ट पर वीक। ओके, सो दिस इज अबाउट आंसर राइटिंग विच वी हैव डिस्कस्ड। नाउ हाउ टू एनालाइज द मॉक्स, मॉक्स का एनालिसिस कैसे करना है, 2-3 घंटे का मॉक देना है एंड देन डू अ डिटेल्ड एनालिसिस, ट्राई टू अंडरस्टैंड। अगर आप मॉक का एनालिसिस नहीं करते हो तो उस दिए हुए मॉक का कोई भी यूज नहीं है,
दैट मॉक इज टोटल वेस्ट. इफ यू आर नॉट डूइंग एनालिसिस ऑफ अ मॉक विच यू आर गिवन देन दैट मॉक इज ऑफ नो यूज. सो दो घंटे का एमसीक्यू टेस्ट दिया तो दो घंटे एनालिसिस कर लो, देख लो कि आपकी एक्यूरेसी कितनी है, आपने कितने अच्छे से पेपर सॉल्व किया है, आंसर राइटिंग में देखो कि हाउ इज द क्वालिटी ऑफ योर आंसर, व्हाट्स योर टाइपिंग स्पीड. सो दिस इज हाउ यू कैन एनालाइज. सिमिलरली मेक द यूज ऑफ पास्ट ईयर पेपर्स, मेक द यूज ऑफ पास्ट ईयर पेपर्स एंड यूटिलाइज देम एंड मेक द पास्ट ईयर, टेक सम ऑफ द पास्ट ईयर पेपर्स, मेक योर ओन क्वेश्चन पेपर एंड अगेन गिव द टेस्ट. ओके, अब लेट्स मूव फॉरवर्ड. देन कम्स वॉट to do and what not to do. In purple we have written what the things we have to do and what things we have not to do. Okay, क्या चीजें करनी है और क्या चीजें हमें नहीं करनी. क्या चीजें करनी है, always keep syllabus in your hand. As we all know, ये competitive exam है और competitive exam में already आपको कहा है कि ये लो आपका syllabus, मैं इसी में से पूछूंगा. अगर वो कह रहे कि इसी syllabus में से पूछूंगा, so syllabus is nothing but your guide. Syllabus is nothing your guide. If you miss your guide, then what will happen with you? You will fire at a wrong target. आपको target ही दिखाई नहीं देगा अगर आपके पास guide नहीं है. So syllabus tells you where to attack and where your target is. Okay? Next, for revision you have to spend 1 hour daily and on weekly basis 3 to 4 hours daily. So along with active learning and active reading, in today's competitive exam, active revision is very very important. मतलब डे टू डे बेसिस पे रिवाइज करना, वीक टू वीक बेसिस के ऊपर 2 से 3 घंटा रिवाइज करना. एंड देन कम्स टारगेटेड स्टडी. रादर देन पुटिंग अलार्म क्लॉक्स और टाइम के कंटेक्स्ट में खुद को बंद करने से अच्छा है कि आप टारगेट बेस्ड स्टडी करो. टारगेट बेस्ड मतलब एक एग्जाम्पल देता हूं, एआरडी के सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर कितने, 22. इफ 22 चैप्टर्स आर देयर, यू शुड बी नोइंग दैट वी नीड 25 to 30 hours for completing the ARD. So if I allocate 1 hour per day, then in 30 days I can complete my ARD syllabus, right? So this is what logic we have to use. This is what target based study means. So these are the things which you have to follow. What not to do? Do not do PhD of the subjects. ARD is agriculture and rural development, right? फेज 1 के लिए इंपॉर्टेंट है, फेज 2 के लिए इंपॉर्टेंट है. इसका मतलब यह नहीं है कि आप उसमें पीएचडी करते बैठो. लर्न ओनली एट द कंसेप्चुअल लेवल विच कुड बी यूज इन एग्जाम. ओके, एंड दैट इज व्हाई पास्ट ईयर पेपर्स एनालिसिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, टू अंडरस्टैंड हाउ मच एट व्हाट डेप्थ वी हैव टू स्टडी अ पर्टिकुलर टॉपिक. ओके, देन डू नॉट टेक टेस्ट एवरी डे एंड डू नॉट राइट 1 answer एवरी डे. हर दिन टेस्ट देने की जरूरत नहीं है, आप अल्टरनेटली टेस्ट दीजिए, बट हर दिन एक आंसर लिखने से बेटर है आप अल्टरनेटली या फिर दो तीन दिन में एक टेस्ट दीजिए. बट गिव टेस्ट सच दैट 6 out of 6 क्वेश्चन ट्राई टू गिव द आंसर्स ऑफ 4 questions. दैट मींस रादर देन राइटिंग 1 answer पर डे, राइट 3 to 4 answers अल्टरनेटिवली और विद इन द 2 to 3 days. इससे होगा क्या, देर वुड बी एन रियलिस्टिक एग्जाम लाइक सिचुएशन during the writing. Okay, so rather than writing 1 question per day, try writing 3 to 4 questions on an alternate basis. So this can be used. So today here we concentrated on what could be the total strategy, timetable as well as planning if possible. Agar NABARD ka notification 60 days mein aata hai, अगर वो 2 to 3 months में आता है तो हमारी strategy क्या है, हमारा plan क्या है, how can we cover our 8 subjects within these 60 days of span. ये आज हमने समझने की कोशिश की. So with that, I think we will meet next time. अब next time हम देखेंगे कि 6 month strategy क्या है और हम ये भी देखेंगे कि 12 month strategy क्या है. आज हमने ये देखा कि 2 to 3 month strategy क्या था. Thank you very much.